तो रुकिए फ्रेंड्स, यार आपको तरफ भगने की पड़ी रहती है। तो फ्रेंड्स अक्सर आपने देखा होगा जब भी आप मास्क लगाते हो तो फ्रेंड्स आपको घुटन सी महसूस होती होगी। दोस्त अच्छी बात है, मास्क लगाते हो, मास्क लगाना भी चाहिए, लेकिन फ्रेंड्स इसके काफ़ी बेनिफिट तो काफ़ी सारे इसके नुकसान भी हैं। फ्रेंड नुकसान ये है कि आपके शरीर में ऑक्सीजन की काफ़ी कमी हो जाती है, और दोस्त ऑक्सीजन की कमी होने से आपको घुटन सी महसूस होती है, आपके ब्लड में ऑक्सीजन की कमी हो जाती है, आपके माइंड तक ऑक्सीजन नहीं पहुंच पाता सही से, और फ्रेंड्स काफ़ी आने की काफ़ी घुटन सी आपको महसूस होती है, आपकी एनर्जी थकान सी महसूस होती है। तो दोस्तों इस प्रॉब्लम को सोल्व करते हमने एक गैजेट बनाया है। फ्रेंड्स जैसा मेरे हाथ में देख सकते हो छोटा सा गैजेट है। फ्रेंड्स इसका ये बेनिफिट होगा कि आपको कंटिन्यू 24 आवर ये ऑक्सीजन प्रोवाइड करता रहेगा। तो दोस्तों इससे क्या होगा कि अगर आपको अच्छी फ्रेश एयर मिलेगी तो फिर आपकी उम्र तो वैसे भी लंबी हो जाएगी, और दोस्तों आप जो बीमारी है वो पास नहीं आएंगे, आपका दिमाग अच्छे से काम करेगा। तो फ्रेंड काफ़ी अच्छा इंपॉर्टेंट गैजेट है आज के ज़माने को देखते हुए, आज की कंडीशन को देखते हुए। तो चलिए फ्रेंड्स देखते हैं, प्लीज़ वीडियो कंप्लीट देखिए, काफ़ी इंजॉय आपको आने वाला है। चलिए फ्रेंड्स। समर एक्सपेरिमेंट। फ्रेंड्स अधूरी जानकारी खतरा से खाली नहीं होती, तो आई थिंक भरी हुई होती है, वो भी लबालब। हेलो फ्रेंड्स, मेरा नाम है समर एक्सपेरिमेंट यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत है। प्लीज दोस्त आज की वीडियो कंप्लीट देखना। काफी फ्रेंड्स मैंने इसमें सावधानी बताई है, क्या क्या प्रॉब्लम आपको हो सकती है, कहाँ पर आपको यूज नहीं करना, सब जगह बताइए। तो प्लीज वीडियो कंप्लीट देखिए। तो दोस्त 8 बाई 5.5 सेंटीमीटर की मैंने मार्किंग कर ली है, और ये हमारे कैंचा भाई है, कटर भाई साहब है, इनसे मेरे लिए फटाफट से कट कर लेता हूँ। तो देख सकते हो यहाँ पीस कट चुके। अब आते हैं नेक्स्ट पीस पर। तो फ्रेंड्स यहाँ पर मैं आपको इसका साइज भी दिखा देता हूँ। तो इसका साइज दोस्तों सिंपल जवाब एक तो 8 सेंटीमीटर रहेगा ही रहेगा। दूसरा दोस्त की मैंने जो विथ रखी है वो 3.5 सेंटीमीटर रखी है। अब चलिए दोस्त फटाफट इसे हम चिपका लेते हैं। दोस्त वैसे तो 2020 में एल लगी पड़ी है लाइफ की, लेकिन देखो इसका डिजाइन भी एल साइज के बन गया, यानी कि सचमुच में एल लगी हुई है। तो यहाँ पर फ्रेंड दूसरा पीस जो रहेगा इसमें मुझे कुछ कटिंग करनी है। कटिंग करने के लिए मैंने आपको यहाँ पर दिखा रहा हूँ। तो फ्रेंड्स मुझे इसमें लगाना क्या है, मुझे इसमें लगाना है बैंड स्विच। ऑन ऑफ करने के लिए आप कोई भी एस्पेक्ट स्विच हो गया, सिंपल कोई भी स्विच आपके पास अवेलेबल हो आप उसे लगा सकते हो। 5 mm की LED 1 के क्वार्टर वाट में रेजिस्टेंस लेना है। और यहाँ पे देखिए यही फ्रेंड स्टैंड की बड़ी से यहाँ हम काम कर रहे हैं। तो दोस्त ऐसा बिल्कुल ना करें, थोड़ी सेफ्टी जरूर होनी चाहिए। शायद मैं बच गया आपके दोस्त है। सॉरी दोस्त, मेरी ड्रिल मशीन है काफ़ी पुरानी हो गई है, तो उसका जो स्पिंडल है वो सेंटर में नहीं आ पाया, थोड़ा इंबैलेंस हो रहा है। तो चलिए टॉपिक पर चलते हैं। तो दोस्त इसे चिपकाने के लिए सुपर ग्लू का यूज़ किया है, बहुत अच्छी तरह चिपकता है। और अब आते हैं फ्रेंड्स की LED पर। तो दोस्त LED की पॉजिटिव लेग पर मैंने एक रेजिस्टेंस कनेक्ट कर दिया 1K का, जो कि क्वार्टर वाट में है। और इस रेजिस्टेंस के फ्रेंड लेग में कनेक्ट करूँगा सीधा बैंड स्विच के फर्स्ट। कोई सी भी आप लेग पर कनेक्ट कर सकते हो, क्योंकि दोस्त हम सिर्फ ऑन ऑफ करने के लिए यूज़ कर रहे हैं। अब यहाँ पर मुझे एक 5 वोल्ट चार्जिंग मॉड्यूल चाहिएगा। दोस्त ये लगाना बहुत जरूरी है, या आप लगाओ तो आपकी बैटरी सेफ रहेगी, अच्छे से चार्ज होगी। तो यहाँ पर देख सकते हो इस तरीके से मैं यहाँ पर ड्रिल से होल कर रहा हूँ, जो रेक्टेंगल टाइप में हो गया है। और फटाफट फ्रेंड्स हमने बॉक्स बना लिया है। आगे जिंदगी एल जो लगी थी फ्रेंड उसे कंप्लीट करके हमने एक बॉक्स बना लिया है। अब फ्रेंड्स मैं 15 रुपये खर्च करके बड़ी मुश्किल से, जो कि मेरे जेब में 15 रुपये ही पड़े थे, एक बोतल लेकर आया। और सोचिए यार, मतलब पी गया भाई, बड़ा मजा आया। आप इमेजिन कर सकते हो कितना मजा मुझे आया होगा। और आपको क्या समर भाई, तूने मुझसे तो पूछा नहीं, पूछते हैं लोग भाई, ना कहो भाई 15 रुपये की बोतल भंडारा करूँ क्या, जब आओगे पिला देंगे यार। तो फ्रेंड्स हमें सिर्फ इसका ये एरिया चाहिएगा ऊपर का, तो यहाँ पर मार्क कर लेता हूँ। इसका पर्पस क्या है ये मैं आपको बता दूंगा। तो देख सकते हो दोस्त ड्रिल मशीन से मैं इसमें गोल राउंड में होल कर दूंगा, देख सकते हो काफ़ी मज़ा आता है करने में। और भाई बिना बात की मत कर दीजिए होल, कभी कहीं भी करने मजे लेने के लिए कहीं भी होल कर दो। और यहाँ पर एक सैंड पेपर ले रहा हूँ मैं, इसका अच्छे से और राउंड में यानी कि फिनिशिंग करने के लिए मैं सैंड पेपर का यूज़ कर रहा हूँ। तो हमारा होल अच्छी तरह से राउंड में हो गया। अब इस पार्ट को इस पर लगा देंगे, यानी कि चिपका देंगे। वैसे फ्रेंड्स ये ऑप्शनल है, और मैं अभी आपको और तरीके बताऊंगा वीडियो के अंदर ही कि आप और क्या क्या तरीके यूज़ कर सकते हो इसे यहाँ पर बनाने के लिए। तो दोस्त यहाँ पर चाहिए हमें एक एयर पंप। आप देख सकते हो 6 वोल्ट का एयर पंप है, जो कि 3 वोल्ट से लेकर 6 वोल्ट बहुत अच्छे से झक्कास वर्क करता है। एक चाहिए लैपटॉप की बैटरी, जो कि धांसू बैकअप देती है। और यहाँ पर फ्रेंड्स येलो वायर मैंने रेजिस्टेंस पर कनेक्ट कर दिया है, इसको सीधा मैं मोटर की पंप की पॉजिटिव लेग पर कनेक्ट कर दूंगा। और दूसरा वायर दोस्त मैंने ब्लैक ले लिया है, जो कि नेगेटिव है, इसे बैटरी के नेगेटिव पर कनेक्ट कर दूंगा। अब दोस्त एक नेगेटिव वायर मैंने और अलग से कनेक्ट कर लिया है बैटरी पर, क्योंकि फ्रेंड्स हमें चार्जिंग मॉड्यूल पर भी लगाना है बैटरी को चार्ज करने के लिए। और एक पॉजिटिव वायर मैं ले लिया पॉजिटिव पर, यहाँ पर देख सकते हो सीधा बैटरी के पॉजिटिव। तो फ्रेंड्स ये भी चार्जिंग का सिस्टम खत्म हो चुका है इसका। अब आते हैं फ्रेंड्स पंप की ही, यानी कि अभी वायरिंग थोड़ी सी बच रही है, मैं आपको बता दूंगा। अब दोस्त एक रेड वायर मैंने और ले लिया है पॉजिटिव पर, और इसे लगा दोस्तों सीधा बैंड स्विच पर, जिससे फ्रेंड हम इसे ऑन ऑफ कर सके पंप को। तो दोस्त काफ़ी इजी कनेक्शन है, इसलिए मैंने थोड़े फास्ट कर दिए हैं, आप इजीली कर लोगे, बस आपको स्विच से ही कनेक्शन देने हैं। अब एक फ्रेंड्स LED का नेगेटिव वायर और रहा है, क्योंकि हमने पहले तो पॉजिटिव सीधा जोड़ दिया रेजिस्टेंस लगाकर, और इसे मैं डायरेक्ट पंप पर लगा दिया नेगेटिव वायर को। तो जैसे ही फ्रेंड्स स्विच हमारा ऑन होगा हमारा पंप वर्क करने लगेगा, और अच्छे से फ्रेंड्स ये चार्ज भी हो जाएगा। और अभी फ्रेंड्स मेरे साथ बने रहिए, मैं आपको टोटल प्रैक्टिकली से टेस्ट करके भी दिखाऊंगा। तो दोस्त यहाँ पर देख सकते फिटिंग हो चुकी है। अब यहाँ पे दोस्त हमें एक पाइप भी लगाना है। तो पाइप किस तरह लगा सकते हैं, तो मैं आपको इसका फ्रेंड नाम देखो पॉलीफ्यूजन सेट है। ये आपको 20 रुपये का स्टोर पे ईजिली मिल जाएगा।
और इसका पर्पज दोस्त, इसका जो पाइप है बहुत ज़्यादा फ्लेक्सिबल होता है, बहुत ज़्यादा सॉफ्ट होता है, आपको बिल्कुल प्रॉब्लम नहीं आने वाली। और अप्रोक्स मैंने 14-15 इंच का कट कर लिया है। और यहाँ पर देख सकते हो मैं पाइप को अच्छी तरह फिटिंग कर देता हूँ। फिटिंग फ्रेंड्स बहुत अच्छी आती है इसकी, ऐसा नहीं कि लूज आएगा, बहुत टाइट आएगा और बहुत अच्छी तरह से फिट भी हो जाएगा। और यहाँ से मैं इस पाइप को निकाल देता हूँ। और अब यहाँ पर मुझे मोटर को भी होल्ड करना, रोक कर रखना है। तो फ्रेंड्स उसके लिए मैं क्या करूँगा, एक डबल साइड टेप का यूज़ करने वाला हूँ चिपकाने के लिए। आप चाहे तो यहाँ पर ग्लू गन का यूज़ कर सकते हो, वो भी अच्छा काम करेगी। वैसे फ्रेंड्स मैं यहाँ पर यूज़ करने वाला हूँ ग्लू गन का भी, अभी आपको पता लग जाएगी। तो दोस्त जैसे मैंने पहले कहा, यहाँ पर इस पर लीकेज नहीं होनी चाहिए। तो आपको सब जगह से जहाँ पे आपको लगे यहाँ एयर ले सकता है, वहाँ से फ्रेंड्स आपको ये बंद कर देना है। आपको कहीं से भी एयर नहीं लेना चाहिए। पंप वो किस तरह से लेगा वो मैं आपको वीडियो बता दूंगा, किस तरह से आपको एयर से देनी है। तो ये ऊपर का दो इसका कैप है, इसमें फ्रेंड्स मैं यहाँ पर होल करने वाला हूँ। तो वैसे तो दोस्त मैं अभी आपको इसका दूसरा अल्टरनेटिव बता दूंगा कि आप किस तरीके से मैं होल कर सकते हो, मेरे साथ बने रहिए। तो दोस्त देख सकते हो लोहे के हाथ है मेरे, और मैं ड्रिल मशीन का यूज़ नहीं करता, कभी मैं हाथ से होल कर देता हूँ, फेंकने में बड़ा मजा आता है। तो देखिए दोस्त 3-3 होल मैंने अपने लोहे के हाथ से कर दी, बिल्कुल भी दर्द नहीं हुआ, कुछ नहीं हुआ। अरे भैया बहुत दर्द हो रहा, सिकाई करनी पड़ेगी। यहाँ से ऑडियो कट कर दिया। अब मेरे दोस्त सिकाई कर ली है मैंने। तो यहाँ पर देख सकते हो 10 रुपये का मास्क लेकर आया हूँ। ये आपको फ्रेंड्स मास्क लगता होगा सिर्फ एक लेयर का, लेकिन नहीं दोस्त ये 3 लेयर होती है। मैं आपको दिखाता हूँ, फर्स्ट और सेकंड एंड थर्ड। फ्रेंड्स यहाँ पर देख सकते हो 3-3 लेयर्स के अंदर होती हैं। इसको फ्रेंड्स मैं होल को बंद करने के लिए यूज़ करने वाला हूँ। तो ये बंद तो नहीं करेगा, लेकिन फ्रेंड अच्छी फिल्टर आपको हवा देता रहेगा। तो किस तरह से देख सकते हो, तो यहाँ पर मैं जो टेप होती है पेपर टेप, उसका यूज़ करने वाला हूँ। तो देख सकते हो उल्टा तरफ से ऐसा लग रहा है और इधर से ऐसा लग रहा है। अब फ्रेंड्स आप चाहे तो ऐसे लगा सकते हो, लेकिन मैं तो कहूँगा फ्रेंड्स आप इस तरीके से लगाइए, क्योंकि ऐसे लगाने से आप इसके टेप छुटाकर दोबारा फ्रेंड्स में फिल्टर लगा सकते हो, जिससे कि ये रीयूज हो जाएगा। तो मैं फिलहाल इस तरीके से लगा रहा हूँ। या बाकी फ्रेंड जो मैंने कैप लगाया था, आप यहाँ पे 2 लगा सकते हो, और तो बाद में आपको कैप खोल के यहाँ पे फिट कर सकते हो। आपको काफ़ी आसानी रहेगी, चिपकाने की जरूरत नहीं पड़ेगी। और दोस्त मैंने पहले आपसे कहा था कि आपको इस तरह से बंद करना है कि कहीं और से एयर ना ले सके, कहीं भी होल नहीं होना चाहिए। मैंने कहीं भी इसके अंदर होल नहीं छोड़ा है, इसे एयर ही ले सके। और मैंने बिल्कुल मिला के अच्छी तरह से पैक कर दिया है, इसे चिपका दिया है। फ्रेंड्स ये सिर्फ फिल्टर के पास, यानी कि फिल्टर में से एयर लेना चाहिए, जिससे आपको एयर फिल्टर होकर मिलते रहे, ऑक्सीजन फिल्टर होकर मिलते रहे। अब दोस्त यहाँ का मैं कैप ओपन करता हूँ, कैप के अंदर ही मुझे लगाना है। लेकिन फ्रेंड्स मैं होल करता, अगर आप चाहते तो इसमें होल कर सकते हो छोटे छोटे, लेकिन फ्रेंड्स वो इतना इफेक्टिव नहीं होता। तो अगर आपके पास एंगल ग्राइंडर मशीन नहीं है तो आप सैंड पेपर लेकर इस तरह रब करके कर सकते हो, इतनी फास्ट मत कीजिएगा। और यहाँ पर देख सकते हो, यहाँ पर मैंने बिल्कुल पीछे होल कर दिया है। अब यहाँ पर दोस्त मुझे जो कि मास्क था उसको लगाना है फिल्टर के लिए, क्योंकि दोस्त पहले जो मैंने 3 होल किए थे वो इनफ नहीं थे ऑक्सीजन लेने के लिए। आपको ज़्यादा ऑक्सीजन चाहिए तो ज़्यादा होल करने पड़ेंगे, ज़्यादा फिल्टर आपको लगाना होगा। और अभी ये फिल्टर ख़राब नहीं है, आप इस फिल्टर का काफ़ी बार यूज़ कर सकते हो, लगभग 5-6 बार तो यूज़ हो ही जाएगा। तो इससे फ्रेंड्स काफ़ी पैसे बच जाएंगे। और यहाँ पर मैं अच्छी तरह इसका फिटिंग कर देता हूँ थोड़ा सा सोल्डिंग आयरन से, जिससे फ्रेंड्स ये बाहर नहीं निकले और अच्छी तरह से फिटिंग हो जाए, थोड़ा अच्छा भी लगे। तो देख सकते हो दोस्त अच्छे से कंप्लीट हो चुका। अब चलिए दोस्त मैं आपको इसे पानी में जो वाटर में टेस्ट के दिखा दूँ कैसे आपको एयर देता है। तो मैं स्विच अभी बंद है, स्विच ऑन करता हूँ और आप इसके दोस्त साउंड सुन सकते हो। तो मैं थोड़ी देर के लिए अपनी चोंच बंद कर लेता हूँ। तो इसकी एलईडी भी अच्छा वर्क करे। चले फ्रेंड्स मैं इसे ऑफ करके दिखाता हूँ। देखिए यानी कि वाटर बिल्कुल प्लेन हो चुका, कोई भी बबल्स नहीं उठ रहे हैं। और मैं इसे ऑन करता हूँ तो फ्रेंड्स ये अच्छे से वर्क कर रहा है और आपको अच्छी एयर भी प्रोवाइड करेगा। तो दोस्त चलिए मैं अपना पिन, सॉरी अपना नहीं, चार्जर का पिन इसमें लगाता हूँ। और देख सकते हो यहाँ पर रेड कलर की एलईडी ब्राइट हो गई है। जब दोस्त ये फुल चार्ज हो जाएगा तो ये ब्लू कलर की एलईडी ब्राइट हो जाएगी, इससे आपको पता लग जाएगा हाँ आपकी बैटरी यहाँ पर फुल चार्ज हो चुकी है। मैं आपको दुआ लगा दिखा देता हूँ। तो फ्रेंड्स यहाँ पर होल नहीं, यहाँ पर मैंने ग्लू गन अंदर लगा दी थी, उससे रिफ्लेक्ट होकर ये लाइट दिख रही है आपको रेड कलर की। तो चलिए दोस्त मैं आपको इसे टेस्ट करके दिखाता हूं, जो कि काफी देर से आप वेट कर रहे होगे कि समर भाई ये होगा कैसे, भाई काम कैसे होगा। तो जब आप मास्क लगाते हो तो फ्रेंड्स जब आप कार्बन डाइऑक्साइड छोड़ते हो तो आप वापस उसे ही लेते रहते हो। तो दोस्त यही सबसे बड़ी प्रॉब्लम है, आपको ऑक्सीजन नहीं मिल पाती बाहर से। तो दोस्त ये जो हमने मोटर पंप बनाया है, ये कि जो गैजेट बनाया है, ये आपको ऑक्सीजन देता रहेगा, कंटिन्यू चलता रहेगा वो फिल्टर करके। तो दोस्त यहाँ पर मैंने एक होल कर दिया है, बहुत छोटा आपको होल करना है, इतना बड़ा नहीं करना। और यहाँ पर मैंने ग्लू गन से पाइप को फिट कर दे, अब ये लीकेज नहीं होगा, अच्छी तरह से यहाँ पे एयर आपको मिलती रहेगी। तो चलिए दोस्त मैं आपको इसको बता देता हूं कि आप इसे किस तरह से यूज कर सकते हो और अपने सही में कहां पर आप फिट कर सकते हो फ्रेंड, जो कि कंफर्ट फील हो। ये इसका स्विच ऑन ऑफ करने के लिए दोस्त आपने अपने पिताजी को देखा होगा, ऊपर की पॉकेट होती है जो कि सिलवाते हैं कपड़े, तो वहां पर इसे पॉकेट में रख सकते हो। अगर पॉकेट ना हो तो मैं उसका दूसरा ऑप्शन बता रहा हूं। ये फ्रेंड्स प्लास्टिक की डोरी टाइप होती है और यहाँ पर इसे ऐसे लटका सकते हो, यहाँ पर जैसे कि माल लटकाते हैं। ये फ्रेंड्स दूसरा सेफ तरीका है, तो मैं आपको बता दूंगा। आप इसे स्टेरू से लगा सकते हो, ग्लू गन से मत लगाइएगा फ्रेंड, ये छूट जाएगा और ये गिर जाएगा नीचे। तो देख सकते हो माले की तरह से आप अंदर टांग लीजिए और शर्ट के अंदर ही से आप कर सकते हो या ऊपर रख सकते हो, आपको फ्रेश एयर चाहिए। तो देखिए मैंने शर्ट के अंदर से डाल लिया है और फ्रेंड्स ऐसा बिल्कुल भी नहीं लग रहा कि हाँ बहुत चौड़ा चौड़ा लग रहा है, क्योंकि दोस्त फिट हो गया है। थोड़ी मेरी शर्ट लूज भी है और मैं इसे ऑन करता हूँ।
तो यकीन मानिए मेरे दोस्त, नीचे से जो बिल्कुल हवा आ रही है ना थोड़ी थोड़ी, वो अलग ही मुझे मतलब अलग ही एहसास दे रही है। और दोस्त मैं अपना एक्सपीरियंस आपको नहीं बता सकता वीडियो में, जो एयर मिल रही है पाइप से मुझे कंटिन्यू मिल रही है, अलग ही इन्वायरमेंट बन गया है मास्क का, तो सांस लेने में बिल्कुल प्रॉब्लम नहीं होगी। और देख सकते दोस्त मेरे पास भूत आ गया थोड़ी देर के लिए। और दोस्त भूत आपको ये बताना चाह रहा है कि देखो पाइप कितना फ्लेक्सिबल है, आसानी टूटेगा नहीं, इधर उधर आप देख सकते हो। और जैसे आप इसे पकड़ रहे हो तो आपको पता लग रही है हाँ ये मोटर चल रहा है, और छोड़ दे रहे हो तो फ्रेंड बिल्कुल पता नहीं लग रही कि वह कर रहा है नहीं कर रहा है। तो फ्रेंड्स आई होप आपकी वीडियो काफी अच्छी लगेगी, तो दोस्तों प्लीज वीडियो को लाइक कर दीजिए। और दोस्तों एक इंपॉर्टेंट बात मैं आपसे और कहना चाहूंगा फ्रेंड्स, आई एम नॉट ए डॉक्टर और साइंटिस्ट, आई एम एन इंजीनियर। तो दोस्तों आपको सिंपल सी बात बता दूं, ये सिर्फ दोस्तों जिस पर्पस के लिए बनाया गया प्लीज सिर्फ उस पर्पस का आप इसे यूज कर सकते हो। लेकिन जैसे मैं आपको दिखाया मास्क में लगा के आप इसके यूज कर सकते हो, कोई दिक्कत नहीं होने वाले को। लेकिन फ्रेंड्स प्लीज और किसी पर्पस से ना यूज करें, ना ये बनाया गया है। तो चलिए फ्रेंड्स प्लीज वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। प्लीज अपना फीडबैक जो दीजिएगा, आपको वीडियो कैसी लग रही है। थैंक यू सो मच फ्रेंड, जल्दी मिलते हैं, बाय बाय।